हाय फ्रेंड, आज मैं खांसी के लिए मतलब कफ के लिए एक बहुत ही अच्छी मेडिसिन के बारे में बताऊंगा। चाहे वो किसी भी प्रकार की खांसी हो, चाहे वो सूखी खांसी हो या बलगम वाली खांसी हो, इन दोनों केस में बहुत ही अच्छी मेडिसिन काम करती है, जिसका नाम है कफ एड कफ सिरप के नाम से आती है, बायोटेक कंपनी की। इसे कैसे यूज करना है तो दिन भर में 3 बार पीना है, 2 ढक्कन सुबह, 2 ढक्कन दोपहर में, 2 ढक्कन शाम में। कम से कम 2 से 3 दिन इसे यूज करने के बाद ही आपको आराम मिलना शुरू हो जाएगा, और कम से कम 10 से 15 दिन इसे यूज करने के बाद आपकी जो भी खांसी से रिलेटेड प्रॉब्लम है वो बिल्कुल ही ठीक हो जाएगी। तो आशा करता हूँ कि मेरी दी गई जानकारी आप सभी लोगों को बहुत ही अच्छी लगी हो। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।